जबरदस्त। आवाम के आने था अच्छो तको इस जगह की जी अच्छा तको जगह कितनी खूबसूरत जगह है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मेज़बान मोहम्मद शाहज़ेब एक दफ़ा फिर एक नई वीडियो हाज़िर हूँ। उम्मीद करना है सारे पैंपरा ठीक हो। सो अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हाँ और एक दफ़ा फिर हाज़िर है एक नई वीडियो। और इस वक्त अस मौजूद हैं जी इत्थे कठार रोडा पर। अस जुले हैं कठार बुझिया कि इत्थे एक वाटरफॉल है, आबशार है और सैर तफरीन है, एक मकाम है तो मैं तुसानू भी शेयर करना चाह। तो इस वक्त अस पहुँचे हैं डडियाल तो कठार रोडा पर, ठीक है। क्रासा निकलते हुए हैं तो तुसें अगे जाइए दस्सने आबशार। तो ऐसा ना लियो तुसें ना रास्ते की वीडियो दसा। उम्मीद है तुसें वीडियो पसंद आई। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल की ज़रूर सब्सक्राइब कर रहे हैं। जुल्ले हम अपना सफ़र जारी कर रहे हैं। पहुंचे हैं कठार पुछने पछाने आए हैं, पता ही कौन सी राह ना। ते कठार अच्छे हैं तो मेन रोडा पर अग्गे एक होटल अच्छना, ठीक है। नजीब है ना होटल है, तू खब्बी साइडा पर होना पैना अगर अस अच्छा डडियाल वाली साइड पर मेन कठार रोडा पर। तो उस तो अग्गे फिर ये रोड अच्छनी है, ये रोड है अग्गे फिर हूँ इधर आई गए। ये देखो पीछे बोर्ड जहा लगा वा जवाना 2 किलोमीटर है जी, कैरी भी 2 किलोमीटर है तो किस जी। अग्गे हूँ जुले तो दसने वाटरफॉल नज़दीक ही पहुँची गए हैं। आखिरकार इतनी मेहनत मशक्कत तो बाद अस पहुंच गए हैं कठार वाटरफॉल। ये तुम कच्चा रास्ता तक सकने हो, इंतहाई कठिन रास्ता उस बंदे है जिस बंदे की पता कौन के राह कुदर है। सारे तो पहले तुम क्या ना है संडल क्रॉस तो मेन रोड लपड़िया ने तो अग्गे एक होटल अच्छना नजीब बना होटल, ठीक है। असा जो निशानदेही अस फोन किया कठार ऑफिशियल वाले की तो उन्हें फिर असा की गाइड किया, उन्होंने बड़ा बड़ा शुक्रिया। उन्होंने चैनल है कठार ऑफिशियल था, उन्हें पहले वीडियो बनाई थी तो असा भी कैप्चर करी हूँ तुम दसा। इंतहाई खूबसूरत वाटरफॉल थे मौजूद है तो तुम ये विजिट करो। ये रास्ता है कच्चा रास्ता अच्छना अपनी साइडा पर, ठीक है। इधर भी तुम तक सकते हो माशाल्लाह चाहिए। हूँ जुल्ले वाटरफॉल दसने इतने नज़दीक चाहिए। ये तो को पड़ पे भी है, ठीक है। तो कितना खूबसूरत नज़ारा इतना है तक सकने हो तो है बिल्कुल तको माशाल्लाह कितना खूबसूरत है। उन्होंने तुम बुंड जाए दसना है, ठीक है। और इस साइड पर सानी वाटरफॉल है इस साइड पर, ठीक है। इतों हूँ पत्थर नहीं दिसने भी तो मैं बुंड जाए दसना है बुंड तो को पत्थर कुछ रखा माशाल्लाह सीढ़ी बनती हुई है।
आई गई बुन इत्थै ये तको माशाल्लाह ये तको बिल्कुल कट्टिया वा पत्थर है कितना खूबसूरत है इत्थों व्यू इसने चेक करो बुनो बिल्कुल ये तोड़ो तोड़ जाना पिया ठीक है। इस साइड पर वाटरफॉल ना पानी है जेड़ा क्या है जमा होया वा सगों नज़दीक जेह्ड़ा वाटरफॉल दसने इत्थै बुन मछलियां भी नज़र आइयां पियां ऐ तको ठीक है। तो और पार सामने है वाटरफॉल माशाल्लाह बड़ी खूबसूरत है। तो हूँ जाने कोल वाटरफॉल ने उत्थों थोड़ा शूट करने तो तुसां भी नाल दसने नाज़रीन अस जाने हूँ बिल्कुल वाटरफॉल ने कोल दसो कि कोलू नज़ारा कराने वाटरफॉल ना ठीक है। ऐ तको इत्थै पानी है ते इत्थै स्लिप है सारा रास्ता ऐसा आई जी बिल्कुल वाटरफॉल ने कोल ऐ तको माशाल्लाह कितना खूबसूरत व्यू है इत्थे तक सकने माशाल्लाह तक सकने इत्थे वाटरफॉल ने व्यू है तको पानी इतना पे अपनी साइडा परूं चेक करो ये पानी इतना पे बिल्कुल ठंडा ठंडा पानी है तो ये अपनी साइडा पर उछना पे चेक कर सकते हो। तो ये बिल्कुल सारा जंगल ही जंगल इत्थे बड़ा खूबसूरत व्यू है ठंडी ठंडी हवा झुलनी भी इत्थे ते गर्मी जिसलै मल्लू पेनी गर्मी में इत्थे अच्छे ना जेह्ड़ा मज़ा आ गर्मी बहुत ज़्यादा होनी ना तो इत्थे अच्छे ना अपना ही मज़ा है क्योंकि इत्थे कोई पता इ'यै लगना कि AC लग्गा वा करी सकते हो। पानी जाना पे बुन ते पानी इत्थे बुन स्टोर होना फिर उस तो अग्गै लगा जाना तो चेक कर सकते बुन मछलियां भी असेंगी नज़र आई रही छोटे छोटे बच्चे जेह्ड़े न मच्छियां ने वो नज़र आ रहे हैं। तको माशाल्लाह कितना खूबसूरत व्यू है इत्थे ये जगह चेक कर सकने ठीक है। और ये तको नेचुरली बनता हुआ क्रिएट होया वा ये पत्थर बिल्कुल बरीक जो है बुनू बिल्कुल खाली है अपरों ये बिल्कुल छत्तर बनता वा सनान भाई ये स्पैशल पंजाब तो आया था इन्ना कि मैं विजिट करने तो आंदा है ठीक है। तो ये पानी ठंडे पानी में मुँह धोने पे ठीक है गर्मी काफ़ी ज़्यादा इन्ना की लगी हुई सी अपर बाजारा चो आए उत्थे सही धुप्प पैनी पी सी ते पानी ठंडा आ पानी बहुत ठंडा है अस भी चेक कर रहे हैं जी पानी ठंडा आ क्या सीन है पानी माशाल्लाह काफ़ी ज़्यादा ठंडा है तक सकने चेक कर सकने कि पानी जड़ा है इत्थों उप्परों अच्छना पिया ठीक है। और ऐप पर तक सकने बड़े ना दरख्त भी है और बुन तक इतना पानी जमा भी होया वा ठीक है। और बिल्कुल साफ शफाफ पानी है चेक कर सकते हो ये सारा पानी इधर बुन अच्छना तो इतों बुने बुने इधरों फिरना इस साइड पर जाना ऐ चेक करो ये पानी जाना इतों बुन तो बुन इतने फिर बननी एक खूबसूरत जी आबशार ऐ चेक करो इतों पानी बुन जाना तो इतों खूबसूरत जी आबशार बननी भी ठीक है। ऐ चेक कर सकते कितनी खूबसूरत व्यू है इसना ऐ चेक करो। उम्मीद है कि वीडियो पसंद है इंशाल्लाह हुण मुलाकात होसी नैक्सट वीडियो मामे को पुछने कि इत्थे दा पानी की है जैसी ठंडा सी या फिर कोई गुजारा करना सी। बहुत अच्छा पानी है ठंडा पानी है खूबसूरत नहाने जगह खूबसूरत ठीक है कहीं एक दो फ्रेश हो जाना बंदा सही ना जबरदस्त जबरदस्त आवाम के आने था अच्छो तको इस जगह की जी अच्छा तको जगह कितनी खूबसूरत जगह है ठीक है। जिस तरह मामे ने बताया कि ठंडा पानी इतना ना माहौल जो बिल्कुल ठंडा हवा भी ठंडी ठंडी झुलनी है तको कितनी हवा मिठाई कितनी हवा मिठाई हुई सी एक कठार वाटरफॉल की तकने और इतना नहाने वास्ते नज़रीन उम्मीद है कि जी वीडियो बनाई है पसंद आई उसी इंशाल्लाह हुण मुलाकात होसी नेक्स्ट वीडियो अगर तुसें वीडियो पसंद आई है तो इसकी लाइक करिए और कमेंट्स पाओ कि तुसें की जगह किज लगी अस काफ़ी दूर आए हैं तुस हमारे वीडियो बनाने अस अपने नाज़रीन की दसने ठीक है। चेक कर सकते हो माशाल्लाह बैकग्राउंड कितना प्यारा व्यू है इस साइड पर तको ठीक है। असा की दियो इजाज़त इंशाल्लाह हुण मुलाकात होसी नेक्स्ट वीडियो।